दिल्ली में बारिश हो रही है और बहुत से लोग कई घंटे तक जाम में हैं। मुझे ये बात समझ में नहीं आती कि जो लोग अपने अपने घरों में पानी मिलने में, चाय मिलने में 1 मिनट की देरी को झेल नहीं पाते, झुंझला जाते हैं, वो जाम में, दिल्ली की जाम में घंटों सब्र के साथ कैसे कार में बैठे रहते हैं या बस में या ऑटो में। उनके भीतर धीरज की इतनी संभावना क्या बारिश के कारण पैदा हो जाती है? तो उस बारिश पर रिसर्च किया जाना चाहिए। लेकिन जो लोग घर बैठे हैं उनके बारे में मैंने सोचा कि इस किताब से पढ़कर कुछ सुनाता हूँ। राजकमल प्रकाशन की है।